Welcome or welcome back, champions. Today we are going to start exercise 3.2. So let's begin. Our question number 1 is solve the following pair of linear equations by substitution method. So हमें क्या equations given है और substitution method का use करके इसे solve करना है. इसमें क्या होता है, we need to take out the value of one variable from one equation and put it in the other. So x is equals to 14 is plus y को transfer करेंगे minus y. So, यहां से हमें x की वैल्यू मिल गई. नाउ वी आर गोइंग टू पुट दिस वैल्यू ऑफ x हियर. सो 14 माइनस y x की प्लेस पे आ गया, देन माइनस y इज इक्वल्स टू 4. अब ये माइनस माइनस में और वेरिएबल्स है तो प्लस हो जाएंगे, 1 प्लस 1 2y, बट माइनस के थे तो माइनस साइन आएगा. इस 14 को उधर ट्रांसफर करेंगे, सो 4 इधर प्लस का है, 14 उधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस 14. सो माइनस 2y इज इक्वल्स टू 10, बट माइनस का 10, 4 माइनस 14 गिव्स अस 10, 14 बड़ा है उसका साइन माइनस का तो माइनस आएगा, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो मल्टीप्लिकेशन में उधर जाके डिवाइड हो जाएगा. सो y इज इक्वल्स टू 10 डिवाइडेड बाय 2 व्हिच गिव्स अस 5. सो y की वैल्यू क्या आ गई, 5. अब x की वैल्यू निकालते हैं. सो x इज इक्वल्स टू 14 माइनस y, y की जगह क्या रखेंगे, 5. So 5, 14 में से 5 को सब्ट्रैक्ट करोगे तो यू विल गेट 9. सो वैल्यू ऑफ x इज 9 एंड y इज 5. नाउ लेट्स सॉल्व इट सेकंड पार्ट. सेकंड क्वेश्चन इज s minus t इज इक्वल्स टू 3 एंड s upon 3 plus t upon 2 इज इक्वल्स टू 6. सो सेम मेथड फॉलो करेंगे, यहां से वैल्यू निकालते हैं. सो s इज इक्वल्स टू 3, s minus t को उधर ट्रांसफर करेंगे सो विल गेट प्लस t. सो s की वैल्यू आ गई 3 plus t. नाउ विल पुट दिस वैल्यू इन दिस इक्वेशन. सो इन प्लेस ऑफ s विल राइट 3 plus t upon 3, so plus t upon 2 is equals to 6. 3 or 2 ka LCM lenge, we'll get 6. So 6 divided by 3 gives us 2. So iska numerator kisse multiply hoga, 2 se, in bracket 3 plus t plus 6 divided by 2 gives us 3. So 3 into t means 3t is equals to 6. Now 2 multiplied by 3, 2 3 is a 6 plus 2 into t gives us 2t plus 3t is equals to 6. Now हमें 6 को भी transfer कर देते हैं, इधर divide में उधर multiply में चला जाएगा. So 6 into 6. Now 3 plus 2 gives us 5t. So 5t is equals to 6, 6 to 36. ये वाला 6 इधर plus में उधर जाके minus में हो जाएगा. So minus 6. So we are having 5t is equals to 36 minus 6 gives us 30. 5 is in multiplication, उधर जाके divide में आएगा. So t is equals to 30 divided by 5 which gives us 6. So value of t is 6. So s की value find कर लेते हैं, 3 plus 6 that is 9. So value of t is 6 and value of s is 9. Now let's solve its next part. Third part is 3x minus y is equals to 3 and 9x minus 3y is equals to 9. So यहां से हम y की value निकाल लेते हैं. So minus y is equals to 3 minus 3x. But ये तो minus y है, हमें value चाहिए y की. So दोनों side minus से multiply कर देते हैं. So y is equals to minus 3 plus 3x. You can write it as 3x minus 3. Now value of y will put here. So 9x minus 3 into, in place of y will write 3x minus 3. So 3x minus 3 gives us 9. So 9x minus 3, 3 is a 9. 9x minus multiplied with minus gives us plus. So 3 into 3, 9 is equals to 9. 3 to cancel out ho gaya, yahan se kya mil gaya, 9 is equals to 9. So you will say that the given equations have infinitely many solutions. Now let's solve its next part. Now let's take out the value of x from the first equation and put it in the second. So 0.2x is equals to 1.3, plus mein udhe jake minus hoga, minus 0.3y. Now this 0.2 is in multiplication with x, we'll transfer it and it will go in division. So x is equals to 1.3 minus 0.3y divided by 0.2. Ab is x ki value ko idhar put karenge. So 0.4 into 1.3 minus 0.3y upon 0.2 plus 0.5y is equals to 2.3. Now before solving the bracket,
सी हम क्या करते हैं, हम मल्टीप्लाई करते हैं जनरली. अब इसको अगर मैं ऐसे लिख दूं 0.4 मल्टीप्लाइड विद 1.3 माइनस 0.3y अपॉन 0.2, तो मैं इससे इसको कट कर सकती हूँ, तो हम कट कर लेते हैं, देन विल मल्टीप्लाई. इस पॉइंट से ये पॉइंट कट हो जाएगा, 2 1s are 2 2s are. Now we need to multiply this bracket with 2. 1.3 multiplied with 2 gives us 2.6 as 13 to the 26. 1 digit ke paas decimal hai, so 1 digit ke paas decimal laga diya. Minus 0.6y plus 0.5y is equals to 2.3. In dono ko solve karenge, plus minus minus ho jayega. 6 minus 5 1, so 0.0 minus is equals to 2.3. ये प्लस में उधर जाके माइनस में हो जाएगा, माइनस 2.6. नाउ वी नीड टू सब्ट्रैक्ट इट, सो 2.6 माइनस 2.3. 6 माइनस 3 गिव्स अस 3, इधर आ जाएगा 0. तो 2.6 बड़ा है, 2.3 छोटा है, सो माइनस में वैल्यू आएगी. सो 0.1y इज इक्वल्स टू माइनस 0.3. इधर भी माइनस था, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा. So y is equals to 0.3 divided by 0.1 cancel out हो जाएगा. तो so y की value 3 आ गई, x की value find करते हैं. So x is equals to 1.3 minus 0.3 into y, that is into 3 upon 0.2. So 1.3 minus, इसको multiply करेंगे, 3 3s are 9, 0 3s are 0, 0.9 upon 0.2. So 1.3 minus 0.9 gives us 0.4 अपॉन 0.2. कैसे इतनी जल्दी माइनस हो जाता है, 13 minus 9 4. क्यों कर दिया डायरेक्ट, बिकॉज डेसिमल की प्लेस सेम है दोनों, उस विल पुट दी डेसिमल. अब डेसिमल से डेसिमल कैंसिल आउट, 2 1s are 2 2s are. सो वैल्यू ऑफ एक्स विल बी 2 एंड वैल्यू ऑफ वाई इज 3. आई होप दिस इज क्लियर. नाउ लेट्स सॉल्व इट्स नेक्स्ट पार्ट. The next question is root 2x plus root 3y is equals to 0 and root 3x minus root 8y is equals to 0. So, yahan se hum y ki value ko nikalte hain. So, root 3y is equals to, we'll transfer this e plus mein, idhar jaake minus mein ho jayega, minus root 2x. Now, this is in multiplication, ye jayega division mein, and 0 minus, 0 se kisi value ko minus karte hain, to wahi value minus sign ke saath aa jati hai upon रूट 3. सो दिस इज दी वैल्यू ऑफ y. अब इस वैल्यू को हम यहाँ पर पुट करेंगे. सो रूट 3x माइनस रूट 8 इन टू, इन प्लेस ऑफ y वी नी विल राइट नाउ रूट 2x अपॉन रूट 3 इज इक्वल्स टू 0. सो रूट 3x माइनस, ये सॉल्व होगा, 8 to the 16, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा. सो रूट 16x अपॉन रूट 3 इज इक्वल्स टू 0. रूट 16 की वैल्यू होती है 4, सो 4x अपॉन रूट 3, इधर क्या था, रूट 3x इज इक्वल्स टू 0. यहाँ पे 1 सपोज कर लेते हैं, विल टेक द एलसीएम. सो एलसीएम इज रूट 3. सो 1 से रूट 3 को डिवाइड करेंगे, रूट 3 आएगा, है रूट 3x मल्टीप्लाइड विद रूट 3 प्लस रूट 3 से रूट 3 को डिवाइड करेंगे, 1 आएगा. सो 4x मल्टीप्लाइड विद 1 इज इक्वल्स टू 0. रूट 3 इंटू रूट 3, जब भी हम सेम नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हैं, उन पे रूट हो तो रूट हट जाता है, नंबर आ जाता है डायरेक्ट. सो 3x प्लस 4x इज इक्वल्स टू 0. ये रूट 3 ऊपर जाएगा, मल्टीप्लाई में 0 हो जाएगा. 4 plus 3 7, सो 7x इज इक्वल्स टू 0. 7 इधर मल्टीप्लीकेशन में, उधर डिवीजन में जाएगा. सो x इज इक्वल्स टू 0.7 विच गिव्स अस 0. सो x की वैल्यू 0 आ गई, y की वैल्यू यहाँ पर x की वैल्यू रखी आ जाएगी. सो y इज इक्वल्स टू माइनस रूट 2 अपॉन रूट 3 मल्टीप्लाई में x के साथ मल्टीप्लाइड विद 0. तो किसी भी वैल्यू को 0 से मल्टीप्लाई करने पे 0 ही आता है. सो y की वैल्यू भी 0 आ गई और x की वैल्यू भी 0 आ गई. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. हियर क्वेश्चन नंबर 1 इज कंप्लीटेड. इफ यू आर फाइंडिंग दिस वीडियोस हेल्पफुल, प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. थैंक्स फॉर वॉचिंग.